वाह, जैसे कि आप देख पा रहे हैं काफ़ी बेहतरीन गाड़ी है। इसमें सस्पेंशन भी लगे हुए हैं और काफ़ी मूवेबल गाड़ी है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसके सस्पेंशन जो काम करते हैं और काफ़ी अच्छी गाड़ी है। जो खिलौने लवर होते हैं जो खिलौना के लिए इसे खेलते हैं, मैं भी बहुत ज़्यादा खिलौनों से खेलता हूँ, तो मेरे को ये बहुत अच्छी लगी गाड़ी। वैसे ज़्यादा महंगी तो है भी और नहीं भी है, और काफ़ी बजट में, लेकिन काफ़ी मज़ा आया चलाने में। हैवी भी और चलाते समय लगता भी है क्या कुछ है, दमदार ये गाड़ी। और आपको कैसी लगी ये गाड़ी कमेंट में कह सकते हो, और वीडियो को लाइक करके भी बता दो, मैं समझ जाऊँगा गाड़ी अच्छी लगी है आपको। धन्यवाद।